अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज जो मैं वीडियो यूट्यूब पे अपलोड कर रहा हूँ ना, वो मॉडल है J5, सैमसंग गैलेक्सी J5। तो इसका जो है यूनिट वो अंदर से एलईडी जो है वो टूट गई है। तो ये जो यूनिट है ऑन नहीं हो रहा, फ़ोन की किट जो है वो ऑन है। तो आज हम इसका जो है आपको यूनिट का रिप्लेसमेंट करने का तरीकाकार जो है वो आपको बताएंगे, यानी J500FDS। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही है कि हमने सबसे पहले जो है इसे थोड़ा सा हीटअप कर लेना है यूनिट उतारने के लिए, ताकि हमारा जो पुराना यूनिट है वो बआसानी तरीके से जो है वो उतर जाए। तो उसके बाद जो है हमने एक स्केल लेनी है, उससे जो है हमने तो इसके बाद हमने ये जो है ये इसकी जो ऊपर कुछ पैर से उतार लेना है और इसकी स्टेप जो है इसको आज़ाद करा लेना है। तो फिर जो है हमने इसका जो यूनिट है स्केल के साथ जो है थोड़ा सा ऊपर उठा लेना है। तो ये हमने इसका जो ग्लास टच है इसका साथ में एलईडी है, हमने इसे उतार लेना है। तो उतारने के बाद दोस्तों हमने करना क्या है कि ये 8000 ले लेनी है और इसको जो है ये 8000 को लगा लेने। तो ये हमने ये 8000 को लगा लिया। ये 8000 को लगाने के बाद हमने करना क्या है कि इसकी जो नई एलईडी है हमने उसे यहाँ पे लगाना है। तो ये हमने 8000 को साइड पे कर लिया। तो ये हमने इसका जो नया यूनिट है J5 का, तो ये ले लिया हमने। तो ये हमने जो है इसे उतार लिया। यूनिट लगाते वक्त एक चीज़ का और आपने अच्छे से ख्याल रखना है कि जितनी अच्छी आप जो इसके ऊपर स्ट्रिप है टच की और एलईडी की है, आप जितनी अच्छी इसको इसके ऊपर जो है ज्वाइन करेंगे, इतना ही अच्छा जो यूनिट है वो हमारा इसकी यानी जो इनर है उसके ऊपर अच्छी तरह से बैठेगा। तो हमने जो है इसे बिल्कुल आज़ाद कर लिया। हमने इसके ऊपर से जो है चिप्पू को उतार लिया, बनी हुई है, हमने इनको उतार लिया। उतारने के बाद हमने जो है इस यूनिट को इसके ऊपर लगाना है। तो ये हमने जो है इसकी होम की इसके जो ऊपर वाला बटन है हमने इसको ऊपर रख लिया। इसके बैक साइड पे जो स्टेप है हमने इसको लगा लिया। इसको लगाने के बाद हमने इसको जो है तो चेक कर सकते हैं
कि हमारा जो पैनल है वो बिल्कुल अच्छी तरह से जो है ऊपर फिट हो गया। तो अभी हम इसे ऑन करके चेक करेंगे। उससे पहले इसके ऊपर लागू लगा होता है, उस लागू को हम स्क्रैच कर लें। शादी देते देना तो दोस्तों आप चेक कर सकते हैं कि हमारा जो यूनिट है वो बिल्कुल इस तरह से इसकी फिटिंग हुई है कि जिस तरह कंपनी की पहली दफ़ा फ़ोन की जो है फिटिंग आती है। तो अभी हम इसे ऑन करके चेक करेंगे। तो आप जो है चेक कर सकते हैं कि हमारा जो पैनल है वो बिल्कुल ऑन हो गया है। अभी जब ऑन होगा तो हम इसे अच्छी तरह से चेक करेंगे। कि हमारा जो फ़ोन है वो ऑन हो गया। तो अभी हम इस पे सैमसंग का, जैसे कि आपको कोड का पता ही है, *#0*#। तो इसमें सबसे पहले हम सेंसर को चेक करेंगे। अब चेक कर सकते हैं कि हमारा जो सेंसर है वो बिल्कुल ठीक हो गया, वो काम बिल्कुल वर्क अच्छी तरह से कर रहा है। और उसके बाद जो है हम इसको, जो इसका टच है उसे चेक करेंगे। तो आप चेक कर सकते हैं कि हमारा टच जो है वो भी बिल्कुल ठीक काम कर रहा है। तो जिन दोस्तों को हमारी ये वीडियो अच्छी लगी वो हमारा चैनल जो है वो सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक सही वक्त पे जो है वो पहुंचती रहे।